सितंबर 2025 में भारत में बिके हैं कुल 72,124 कमर्शियल व्हीकल्स, जो कि सितंबर 2024 से ज्यादा हैं। टॉप 8 कंपनियों में SML इसूजू है 8वें नंबर पर, जिसने सितंबर 2025 में 844 कमर्शियल व्हीकल्स बेचे हैं। 1228 गाड़ियां बेचते हुए भारत बेंज है 7वें नंबर पर। फोर्स मोटर्स ने बेची है 1492 गाड़ियां और 6ठा स्थान हासिल किया है। मारुति सुजुकी 5वें नंबर पर बनी हुई है, जिसने 3277 कमर्शियल व्हीकल्स बेचे हैं। वोल्वो आयशर ने 6355 गाड़ियां बेचते हुए 4था स्थान हासिल किया है। अशोक लीलैंड है 3रे नंबर पर, जिसने बेची है 13,273 गाड़ियां। महिंद्रा एंड महिंद्रा ने इस महीने 21,126 गाड़ियां बेची हैं और दूसरे नंबर पर है। पहले नंबर पर है टाटा मोटर्स, जिसने बेचे हैं सबसे ज्यादा 23,827 कमर्शियल व्हीकल्स। इनमें से आपका पसंदीदा ब्रांड कौन सा है, कमेंट करके जरूर बताएं। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक व शेयर करें और ऐसे ही जुड़े रहें ट्रक जंक्शन के साथ।